शूज वाले जब भी हो क्या बोलते हैं जुलाबी हो। हाँ हाँ चलो तो कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ। आज है डे 2 ऑफ मसूरी और आज हम जाने वाले हैं दलाई हिल्स और हम करेंगे एक ट्रैक जो सिर्फ एक बंदे को पता है और जो रिवील होगा बाद में पूरा बंदा होगा। सॉरी दोस्त, सेफ हो गया मैं। तो कल पूरा धुंध था पूरे टाइम पे, तो कुछ भी नहीं दिख रहा था, तो कुछ पता ही नहीं लग रहा था। अब धुंध थोड़ी छट चुकी है, धूप निकल चुका है, हमारे सर पे सूरज की पहली किरण पड़ चुकी है और मैं हो चुका हूँ चकाचक तैयार। तो अब मुझे लग रहा है कि मैं गाँव आ गया। हैं? अब पता लग रहा है कि जैसे गाँव आ गया, सेम वही वाइब एकदम नाइस। हम थोड़ी देर में ये वाला खंडर एक्सप्लोर करेंगे। ये क्या है कि ये किसी तरीके का मेंशन था और ये स्कूल ग्राउंड था। यहाँ पे स्कूल था और इसके सामने ये ग्राउंड टाइप था जो मतलब बनाया गया था, लेकिन फिर इसमें कुछ माजरा हो गया। समझ रहे हो ना आप? कुछ समझ रहे हो ना आप? तो इस वजह से ये अभी अबेंडेंड है। तो हम इसके अंदर भी जाके एक बार, समझ रहे हो आप, जरा देखते हैं आखिर कौन सा भूत है इसके अंदर जो लोगों को डरा रहा है। तो भाई सब हो गए तैयार, चश्मा खेड़ा पा लिया मन ने सारे ताकि स्पीकर भी चार्ज हो और मदद करनी दाढ़ी मूंछ बनवाए हैं। वही अपनी बाइक तैयार हो चुका है दोस्तों। चेक, सुबह धूप थी और अभी भाई एकदम ही पूरा एक धुंध होगी वापस। पूरा रास्ता एकदम धुंध से भरा पड़ा है भाई। इतना ज्यादा क्रेजी एक्सपीरियंस हो रहा है ना, मतलब मजाक से हटके एकदम एक नंबर भाई। और मतलब सच में ऊपर से स्कूटी में बैठ के ना भाई जो हवा लगती है ना, क्रेजी एकदम भाई साहब। क्या हो गया? बस मैं ही हूँ इनमें से एक, यू नो, a high class person, that's why I don't do that kind of shit, so yeah. बट भाई भगाने आ गए, बात फुल सेट है। भगाने आ गए, पार्टी आ गए, बंदी भगाने। बबली तेरो मोबाइल, मामा तेरी स्माइल, डश डश तेरी डस को माइल, छोटी मत तेरो कालो दिल, बबली तेरो मोबाइल। मेरे साथ मेरे हो दूसरे डायमेंशन का पोर्टल खुल गया भाई।
तो भाई अभी हम सुरकंडा की तरफ जा रहे हैं और अभी हम लोगों ने 4 स्कूटी रेंट करी थी। 400 में पड़ा हमको मात्र। सारे भाइयों के पास एंटॉर्क है, बता रहा भाई। और अभी हम लोग थोड़ा यहाँ पे रुके हैं, हम थोड़ा चाय नाश्ता करके आए, लेकिन अभी एक बहुत तगड़ा स्पॉट मिल गया हमको तो इसके लिए। और ये रहे हमारे भाई लोग नीचे जरा एक्सप्लोर करने गए। भाई कुछ तगड़ा ही एक्सप्लोर करने गए हैं वहाँ पर, बट मुझे पता ज़्यादा धीरे। कितना प्राउड की हाल सरदाराना। तो भाई जो लास्ट में आया भाई, बहुत ज़्यादा क्रेजी जगह होगी, क्रेजी एक्सपीरियंस हो गया है भाई, एकदम बहुत ज़्यादा क्रेजी, मतलब वो वाला क्रेजी हो चुका है। लेकिन चलना सिर्फ मेरे को आता है इन रस्तों पे। सो या बहुत मजा आ रहा है भाई, मजा एक नंबर का मजा आ रहा है। हाँ चलो चलो, थोड़ी सी तो चढ़ाई है। हाँ चलो हाँ चलो मतलब चलो। हाँ चलो। अभी जिस टाइम में मैं आया हूँ पता नहीं यूजुअली इतना ही खाली रहता है कि नहीं, पर एकदम खाली है, तो मुझे आ रहा है बहुत ज़्यादा मज़ा, क्योंकि जिस चीज़ के लिए ट्रैकिंग है, द इनर पीस, यू कनेक्टिंग टू योर सेल्फ, वो चीज़ हो रही है। और फिर ये नज़ारा, तो भाई सुरकंडा माता का ट्रैक एक ही बार में पूरा कर लिया मैंने माता की कृपा से, और मस्त भी। और इस मामले में ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता, बस तुम व्यू एंजॉय करो। अब होगा क्रेजी सीन। इसका आ जाओ, पूजा करवा रहा हूँ यार, क्या बात कर रहे हो पंडित जी। आ जाओ नीचे, आ जाओ। वो वाला पत्थर है, वो वाला पत्थर पे लाओ। अबे भाई ये है। अब सबसे पहले अब नारियल छीलो, इसमें डालो। भाई साहब ये हालत होती है भाई जब ठंड लगती है। जब ठंड। मसूरी को हल्के में मत लेना भाई, पार्टनरशिप में आना पड़ेगा, नहीं तो ये खज्जल है, इसलिए इसके साथ कोई नहीं आ रहा। ये मेरा घर, ये वाला, ये मैम ओए होए होए ओए होए होए ओए होए होए ये कटर
ट्राई करे चिकन मोमो। चिकन मोमो इन लोगों ने खाए लेकिन हमने खाए पनीर। तो भाई अभी हमने रबड़ी जलेबी खाई। भाई आपका क्या कहना है? तो भाई बजट खत्म हो चुका है तो हम लोग इमीडिएट पैसों का जुगाड़ कर रहे हैं। कभी भी काम चलेगा। अब हम लोगों के यहाँ पे फोटो खींचेंगे, फोटो खींच के पैसे कमाएंगे। तो आज हम चेक करेंगे कि हम मसूरी में मॉल रोड में फोटो खींच के कितने पैसे कमा सकते हैं। और आज हम पूरा चॉइस करेंगे। भाई को भी लेते हैं। लेने भैया आपको क्या बात कर रहे हो? इधर आओ। ये इतना खुश क्यों है? क्योंकि सबसे ज्यादा जबरी है वो क्या बोलते हैं जुलाती है। हाँ हाँ भैया नौकरी मिल जाएगी बता दो। तो रिजेक्ट हो गए हम अपनी। इसलिए बोला था ज्यादा जलेबी मत खाओ, अभी इधर काम करने पड़ रहे हैं ना। कोई बात नहीं, हम करते रहेंगे कोशिश। ये वाला अच्छा है, ये वाला ठीक ठीक है।